एक्सक्यूज मी गाइस, इधर वॉशरूम किस साइड है? ओह थैंक यू सो मच। झकास चीज दिखाओ क्या? ये क्या है? मजा आया। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। तोबा तोबा तोबा, थारा मूड खराब कर दिया। थारा भाई जोगिंदर। Oh my God! Wow! May I come in?你别笑。 कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? भगवान, कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। ये क्या हुआ, कैसे हुआ, तोबा तोबा तोबा, थारा मूड खराब कर दिया। कब हुआ? मैं कौन था यू? मैं क्या था यू? गया कहाँ? वजन क्या हो गया ध्यान से? ये बाबूराव का स्टाइल है। आगे स्वाद।
फूलों वाले टैल्क से मिले सिर्फ खुशबू, लेकिन नवरत्न कूल टैल्क से मिले खुशबू ही नहीं ठंडक भी। बड़ा हरामी हो बेटा। वॉशरूम ही है ना? हाँ। ठीक है, थैंक यू। ये क्या हुआ? पोहे कैसे दिए? 40 20 की प्लेट खत्म हो गई। खत्म हो गई? 30 वाली है। चलो 1 मिनट रुको। हाँ जी गाइस, वीडियो कैसी लगी? वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, प्लीज गाइस ज्यादा शेयर करना। और चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लेना। यहाँ पे इंस्टा आईडी आ रही होगी तो जाओ जाके इंस्टा भी फॉलो करो। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।